मछली घर है इधर ही, मछली घर। तुमको पता नहीं कौन है? खड़ा जाओ, फोटो खींचते हैं। इसमें देख लो, आओ क्या क्या है। बैठ जाओ। ऑस्ट्रिच है, ये ऑस्ट्रिच है। देखबे ना मोबाइल आगे और ये बाबू खुर कर नहीं ना पापा, अगर हम लोग अंदर जाएंगे तो काटेगा ना, मारेगा ना? काटेगा। वाह, कितना अच्छा है। वाह, लायन देखने चलो ना। लायन भी है। ये सब तोता है पापा?
बड़ा वाला है। ये कलर नहीं लग रही है भोजन। मिलता है कि नहीं? सच में देखो कैसे टिका बंदर नोते घुमाना है ना तोरण लोग बना तो लंगूर है देखो, लंगूर है, हैं? कैसे कूद रहा है? लंगूर देखो कितना बड़ा बड़ा लग रहा है ये ना तोड़ना चाहता है उसको। अकेला है करो। हाँ ये तेंदुआ है। हाँ ईसा है। शायद तेंदुआ ऊपर लिखा तो हुआ है। तेंदुआ ये देखो। हाँ टाइगर। बाय हाँ हाय मत करो शिवा। हेलो बच्चों, बच्चों की माँ कितनी मीठी है। ये सबसे बड़ा भी है और अच्छा भी है, खतरनाक भी है। बहुत डरावना तो यही है, कितना पास पास। क्या कर रहा है? बस यहाँ से वहाँ भगाया गया है कि कोई पास ना जा पाए, किसी को खा ना पाए। ये देखो शेर। टाइगर है? नहीं तो शेर है। लायन। को मजाक नहीं बाबू पीछे नहीं जा रहा है। देखो उधर सब जानवर है, नीलगाय वगैरह वहाँ मिलेगा। कहीं लिखा होगा कि है क्या ये। देखो हिरन। हिरन नहीं है ये। हाँ वो तो रहा है हिरन। सांप का बिल भी है। हाँ?
हाँ? लिखा कायनात। ईमू, ईमू लिखा है। ये है ईमू। इसका सींग देखो ना कैसा एकदम अजीब सा है। फीमेल है वो मेल है। कहाँ जा रहा है? क्या है? हंस हंस बिल्कुल हंस हूँ बत्ता को मेरा नहीं। ट्रेन गया घूमने अभी लगता है। नहीं है तो अभी। हाँ है, चलो देखते हैं। देखिए कितना गाड़ी है, इतना